Now, students, let us try to use the same code, but I will extend the same code. Now, we will be using some component of SQL. So let's see the question first, okay, what we need to do, and then we will try to fix it. You need to write a PLSQL block to load all the employee names into PLSQL table. Ye hamara common chal raha. And insert the values in another table along with employee number and current date. Do component hai. E-name ko pehle step mein humne load karna hai from PLSQL table into my local table, yani jo meri collection hai, jo ki hamara common code hai. Ab additional step ye karna hai ki jo common code isse pehle wali example mein humne copy kiya tha existing ek aur PLSQL table mein, yani ek aur collection mein. Now this way around, ek aur mein copy nahi karna, you need to add that data jo aapne database ke table se load kiya hai into PLSQL table ya collection, usko ek aur database ke table mein insert karna hai. To ek database ka table se read karna hai, PLSQL ke variable mein leke aana hai, aur PLSQL ke variable mein se jo ke collection hai actually, wahan se data phir push back karna hai ek aur newly created table mein. So ye thodi si variation hai with the previous code. So let's see the code. So basic code wahi hai ki humne ek cursor declare kiya jisme e name ki value hum retrieve kar rahe hain, ek humne c2 type ka ek PLSQL table create kar diya, aur uske baad humne ab yahan dekhen ki ye ek c3 ek PLSQL table type ka variable declare kiya jo ki c2 type ka hai, aur c4 ab dekhen, c4 hai jo ek aur variable hai, uski data type bhi c2 hi hai. To अब दो basically मैंने variable declare कर दी, which I can do it, हमने अभी करके भी देखा है. उसके बाद दो variable counter and b, and first step is कि मैंने for I in c1 यानी cursor की सारी values को मैं variable I में लेके आ गया for के अंदर, तो ये common code है. उसके बाद फिर मैंने counter को increment किया by 2, और local जो PLSQL table था c3, अभी तक देखें c4 नहीं आया, c3 के अंदर मैंने copy कर दिया, और ये मैंने एक basically एक array अपनी या PLSQL table या PLSQL collection मैंने populate कर ली. उसके बाद now I have started another loop, उसके में मैंने कहा कि while b less than counter, और मैं ये check कर रहा हूँ कि if c3 exist, ये हमारा वही check है जो से पहले वाला था, अगर ये valid है check, यानी 0, 2, 4, 6 या जो भी b की value चल रही है, b की value by the way 0 से मैंने की initialize, तो जो b की value चल रही है अगर उसमें इंडेक्स क्रिएट है C3 का, तो क्या करो, नाउ लुक एट दिस थिंग, इंसर्ट इनटू हिस्ट्री, ये टेबल का नाम है हिस्ट्री, वैल्यूज बी, जो भी वैल्यू बी की चल रही है जहां पे इंडेक्स क्रिएटेड है, तो जहां पे इंडेक्स क्रिएट होगा, फॉर एग्जांपल 2 पे इंडेक्स क्रिएट है, C3 ऑफ बी के अंदर लेट्स सपोज पड़ा है, लेट्स सपोज इसमें वैल्यू पड़ी है अली, और सिस डेट है जो भी, लेट्स सपोज आज की डेट है 13th May 2016 फॉर एग्जांपल, तो ये तीन वैल्यूज हिस्ट्री के टेबल में इंसर्ट हो जाएंगी अगर c3.exist ब्रैकेट में b, जो भी b की वैल्यू है, फॉर एग्जांपल फॉर द फर्स्ट टाइम 0 थी, तो 0 इंडेक्स नहीं क्रिएट हुआ, हुआ इंसर्शन नहीं होगी जब b की वैल्यू इंक्रीमेंट होके, यानी आफ्टर दिस इंक्रीमेंट 2 होगी, तो तब ये इंसर्शन होगी. तो डेटाबेस के एक टेबल से डाटा कॉपी किया, PLSQL में लेके आए, और PLSQL से डाटा मैंने फिर पुशबैक कर दिया एक और डेटाबेस के ही टेबल में जिसका नाम मैंने हिस्ट्री रखा हुआ है, और अगर ये इंसर्शन सक्सेसफुल हो जाती है, आई विल गेट दिस सक्सेसफुल मैसेज, रो इज इंसर्टेड यूजिंग PLSQL टेबल. अब इसमें देखें, मैंने कर्सर भी यूज किया, PLSQL का टेबल भी यूज किया, फॉर लूप भी यूज किया, और उसके अंदर मैंने फिर इंसर्ट भी यूज किया. तो अब इंसर्ट, अपडेट, डिलीट बिल्कुल आप ऐसे ही यूज कर सकते हैं विद PLSQL टेबल जैसे हम इसके बगैर यूज कर रहे थे. सो लेट्स ट्राई टू एग्जीक्यूट इट. आई एम इन माय एडिटर. सो बेसिकली जो मैंने एक्सटेंड किया है कोड वो दिस वाज दिस वन, कि जहां पे मैंने चेक लगाया था एग्जिस्ट का, अब उसकी जगह उसके बाद मैंने बेसिकली डिलीट नहीं करना, अब मैंने बेसिकली इंसर्शन करनी है. तो दिस थिंग, अब इफ c3 डॉट एग्जिस्ट फ्रॉम, और उसके बाद मैंने इंसर्ट कर दिया,
अब मैं पहले ज़रा हिस्ट्री टेबल देख लेता हूँ कि मैंने क्रिएट किया हुआ है कि नहीं क्रिएट किया हुआ, अगर उसमें कोई वैल्यू है तो आई विल रिमूव इट। तो डिस्क्राइब हिस्ट्री टेबल स्ट्रक्चर मौजूद है, इसके अंदर तीन कॉलम है, एम्प नंबर, ई नेम एंड डी ओ आई, और उसके बाद मैं इसको देख लेता हूँ कि इसके अंदर रो मौजूद है कि नहीं। डिलीट फ्रॉम अगर है तो वो मैं टेबल एम्प्टी कर रहा हूँ, आई एम फ्लशिंग इट आउट, जीरो रोज, टेबल एम्प्टी है। सो लेट्स ट्राई टू एग्जीक्यूट इट, इस कोड को रन करते हैं तो एंड वी विल सी कि हाउ दिस कोड इज़ वर्किंग। इफ देयर इज एन एरर इट विल थ्रो मी एन एरर। सो मैं इसको रन किया और इसने ओके उसने मैसेज दिया रो इज इंसर्टिंग यूजिंग PLSQL टेबल, रो इज इंसर्टिंग, यानी ये मैसेज इसने डायरेक्ट डिस्प्ले किया है, तो इसका मतलब है कि डेटा इंसर्ट हुआ है। तो नाउ लेट मी वेरीफाई फ्रॉम द सेम टेबल, मैं सिलेक्ट क्यू लिखता हूँ एंड लेट सी कि कितनी रोज इंसर्ट हुई हैं फ्रॉम EMP काउंट का मेथड मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो चेक इट आउट, सेलेक्ट काउंट ऑफ स्टैटिक फ्रॉम EMP, मैं इसको रन किया तो उसने मुझे कहा जी 40 रोज आर इंसर्टेड। इसका मतलब है डेटाबेस के टेबल में 40 रोज रीड की थी PLSQL टेबल में, यानी PLSQL की कलेक्शन में, और वही मैंने रोज पर पुश बैक कर दी हैं इनटू माय हिस्ट्री टेबल। तो बेसिकली दिस इज नाउ अ सक्सेसफुल ऑपरेशन कि हाउ आई कैन स्वैप द डेटा फ्रॉम वन डेटाबेस टेबल टू एन अदर डेटाबेस टेबल यूजिंग PLSQL कलेक्शन और PLSQL टेबल। सो दिस इज ऑल अबाउट the collections.